कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन उस विकिरण या रेडिएशन को बोलते हैं जो बिग बैंग के धमाके के बाद ब्रह्मांड में बराबर स्तर से हर ओर फैली हुई है। ब्रह्मांड में हर तरफ फैला हुआ हल्का माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन बिग बैंग के धमाके का सबूत माना जाता है। आम प्रकाश देखने वाली दूरबीन में कुछ जगह वस्तुएं जैसे ग्रह, गैलेक्सी वगैरह तो दिखाई देते हैं, पर अन्य जगहों पर अंधेरा होता है। लेकिन माइक्रोवेव माप सकने वाले रेडियो दूरबीन, रेडियो टेलीस्कोप से देखा जाए तो हर दिशा में एक हल्की सूक्ष्म तरंगी या माइक्रोवेव की लालिमा फैली हुई है। अरबों साल पहले जब ब्रह्मांड पैदा हुआ था, उसके फौरन बाद उसका आकार आज के मुकाबले बहुत छोटा था। उसमें खौलती हुई हाइड्रोजन की प्लाज्मा गैस फैली हुई थी। उस गैस की ऊर्जा जो फोटॉन, प्रकाश या सूक्ष्म तरंग के कण पैदा हुए थे, वे तब से ब्रह्मांड में इधर उधर घूम रहे हैं और वही हम आज कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन के रूप में देखते हैं।